आप सभी को प्रणाम। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ होम रेमेडी फॉर कफ एंड कोल्ड। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको किन किन चीज़ों की नीड होती है चलिए मैं बताती हूँ। 5 से 6 दाने काली मिर्च, थोड़ा सा जिंजर, हाफ स्पून हल्दी एंड दालचीनी पत्ता एक। फिर आपको इन चारों को मिक्स कर देना है और इसको पीस देना है। और उसके बाद आपको एक गिलास पानी वार्म करना है अलग से। उसके बाद इन चारों चीज़ों को मिक्स कर देना है। आप इस रेमेडी को सिप सिप करके पी सकते हैं। मॉर्निंग में भी पी सकते हैं, दिन में भी पी सकते हैं और रात में भी इसका उपयोग कर सकते हैं। तो इस नुस्खे को ज़रूर आजमाइएगा और फिर उसके बाद मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को प्रणाम। हरि ओम।